This is just on the request tab, so just I'm throwing up with this authorized person, competent person, and responsible person. So authorized person को किस तरीके से याद करें, तो authorized person जो अपना responsible person है उसकी जो definition है almost same है. तो इसमें बस important क्या, authorized person means a person authorized by employer, the master of the ship or the responsible person to undertake a specific task. इसमें जो word है ये specific task, this word specific task बस यहाँ पे याद रखते हैं, ये वाला specific task or task and processing necessary tech and possessing necessary technical knowledge and experience for undertaking the task. तो इसमें specific task और ये master कर सकता है, employer कर सकता है और responsible person. अब responsible person जैसे है means a person appointed by employer, the master of the ship, the owner of the gear, or in case maybe to be responsible to perform specific duties. उसमें specific task है, इसमें specific duties है. Who has sufficient, यहाँ पे ये this is sufficient, here is sufficient, यहाँ पे necessary आएगा, it is written possessing, हाँ यहाँ पे this one is written here necessary, so necessary here and here is sufficient. So this is only the difference. Otherwise वही ठीक है, इसमें master भी है, employer भी है, owner of the gear है, port authorities भी हो सकती हैं responsible person में. तो these are the just hitting point कि ये बस याद करके we can finish up with the authorized person and responsible person. So authorized person में क्या क्या याद करना है कि employer, master और responsible person ये appoint करेंगे to do specific task, this specific task and possessing necessary technical knowledge and experience. और जो अपना responsible person है means a person appointed by the employer, master, owner of the gear or port authority, लिखा हुआ है port authority. तो और इसमें perform specific duties and have sufficient RS, तो responsible से sufficient knowledge, बस इतना. And then next one is competent person means a person belonging to a testing establishment of India who is approved by the chief inspector for the purpose of testing, examination or annealing and certification of the lifting appliances, loose gear or wire rope. जो ये definition है यहाँ से कि purpose of testing and all this, ये chain resistor की भी definition कि what is chain resistor. तो chain resistor is a resistor in which the testing, examination, annealing and certification of all the lifting appliances and loose gears or wire ropes are recorded. तो यही chain resistor का भी बन जाता है. तो इसका याद कर लिया तो chain resistor का भी एक तरीके से definition याद कर लिया. और इसमें थोड़ा सा और था, second point भी है एक इसमें कि a person belonging to a testing establishment who is approved by the chief inspector for the purpose of testing, examination and annealing certification of lifting appliances and loose gear. ये first point हो गया. Second point में any other person who is appointed under the same regulation in other countries is also a competent person. इन्होंने कुछ नहीं कहा है कि अगर same ऐसी ही regulation और regulations बनी हुई हैं किसी और country में और उसमें भी किया गया है तो उसे भी competent person हम लोग कह सकते हैं या उसे भी competent person कहते हैं. फिर ये वाला हो गया, देन इज पावर ऑफ नो चेन रजिस्टर का था. तो चेन रजिस्टर इज हियर, चेन रजिस्टर में सबसे पहले फॉर्म टू है तो कंटेन्स थ्री पार्ट. पार्ट वन क्या है, इनिशियल एंड पीरियोडिक लोड टेस्ट ऑफ लिफ्टिंग अप्लायंसेस एंड देयर एनुअल थरो एग्जामिनेशन. पार्ट टू इनिशियल एंड पीरियोडिक लोड टेस्ट ऑफ लूज गियर एंड एनुअल थरो एग्जामिनेशन. यहाँ भी इनिशियल एंड पीरियोडिक है, ये सेम कॉमन, यहाँ पे भी ये कॉमन, ये भी लोड टेस्ट है, ये भी लोड टेस्ट है ऑफ लिफ्टिंग अप्लायंस है, यहाँ पे लूज गियर डाल दिया इन्होंने. बस अंतर यही है, यहाँ पे लिफ्टिंग अप्लायंस, यहाँ पे लूज गियर, बाकी दोनों सेम. यहाँ पे एनिलिंग ऑफ चेन, हुक्स, रिंग्स, शकल, शीव्स. तो मैंने तो ऐसे किया था कि जैसे लड़कियाँ हैं तो लड़कियों को रिंग्स और हुक्स, ये दो चीज़ें लड़कियों से रिलेटेड हैं, बाकी ये चेन, शकल, शीव. चेन, शकल, शीव ऐसे मतलब थोड़ा सा रिदमिक है, चेन, शकल, शीव, तो मैंने ऐसे याद किया हुआ था. The chain resistor must be kept on board and to be produced on demand or 5 years के लिए chain resistor रहता है from the last date of entry.
इसमें ओवरलैपिंग पीरियड, ये पीरियड वो पीरियड, दैट इज डिफरेंट स्टोरीज कहाँ कहाँ से आती हैं, बट 5 ईयर जो है उसका रिटेंशन पीरियड है, इतना पता है। उसके बाद जिसको जाना है उसको चला जाएगा, 5 ईयर तक वी विल कीप ऑन बोर्ड। और उसके बाद एडमिनिस्ट्रेशन को जाना है, जिसको जाना है, जिस फ्लैग में जैसा बताया कि डिस्ट्रॉय करना है डिस्ट्रॉय करना है, जिसको जाना है उसको चला जाएगा, दैट डजंट मैटर। 5 ईयर तक रिटेंशन पीरियड है, दैट इज करेक्टली रिटन। फॉर्म 3 में क्या है, इनिशियल एंड पीरियोडिक टेस्ट एंड एग्जामिनेशन ऑफ वेंचेस डायरेक्ट एंड देयर एसोसिएटेड गियर। तो इसमें भी सेम चीज़ है, इनिशियल एंड पीरियोडिक, बस इसमें जो पीछे की तरफ उसमें लिखा था फॉर्म 2 में एनुअल थरो एग्जामिनेशन, दिस एनुअल थरो एग्जामिनेशन इज नॉट देयर, अदरवाइज सेम वर्ड्स इनिशियल एंड पीरियोडिक। सब में इनिशियल एंड पीरियोडिक हमें जनरली याद करने हैं। फिर नेक्स्ट में भी वही है, इनिशियल एंड पीरियोडिक टेस्ट एंड एग्जामिनेशन, इसमें भी टेस्ट एंड एग्जामिनेशन, इसमें भी टेस्ट टेस्ट एग्जामिनेशन या कुछ भी बोले, इवन टेस्टिंग एंड एग्जामिनेशन, मतलब दिस कैन बी डिफरेंट वर्ड्स, नो प्रॉब्लम, बट ये हमें सेम बोलना है कि इनिशियल एंड पीरियोडिक, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनिशियल एंड पीरियोडिक टेस्ट एंड एग्जामिनेशन ऑफ क्रेन होइस्ट एंड एसोसिएटेड गियर्स। फिर इसमें 5 में टेस्ट एंड एग्जामिनेशन एंड रीगर, क्योंकि यहाँ पे लूज गियर आ गया, तो लूज गियर जो है वो आने की वजह से री एग्जामिनेशन जो है, तो जैसे इसमें लूज गियर जो है ना फॉर्म 2 में भी, पार्ट 2 में लूज गियर है, फॉर्म 5 में भी है और फॉर्म 7 में, तो मैंने 257 कुछ ऐसे करके याद किया था, 257 कि भाई टू टेस्टिंग एग्जामिनेशन एंड री एग्जामिनेशन ऑफ लूज गियर भी हो गया, तो इसमें और 7 में भी ही ट्रीटमेंट और एंड एग्जामिनेशन ऑफ लूज गियर है, तो इसलिए मैंने ऐसे याद किया था, 257 की तरीके इस तरह से याद करना पड़ेगा। फॉर्म 6 में क्या है, टेस्ट एंड एग्जामिनेशन ऑफ वायर ओप, या वायर ओप जनरली सबको याद हो जाता है। फिर फॉर्म 8 में एनुअल थरो एग्जामिनेशन ऑफ लूज गियर, तो 257 और ये 8, तो मतलब ऐसे भी याद कर सके, वरना इट इज़ जनरल की 5th, यहाँ पे क्रेन्स का हो गया, फिर लूज गियर का फिर पकड़ लिया, फिर वायर रोप का पकड़ लिया, फिर लूज गियर का पकड़ लिया, फिर लूज गियर का पकड़ लिया, तो यू कैन रट अफ एज यू वॉन्ट, बट लूज गियर का सिर्फ याद कर लेंगे तो बाकी का याद हो जाता है, इट इज जनरली। तो नेक्स्ट क्वेश्चन इज कंपीटेंट पर्सन चेंज रजिस्टर हो गया, एंड नाउ या ये जी एन एस एस क्या है ये, जो ये GNSS कंपस का है, ये हमारे उसमें दिया हुआ, तो GNSS कंपस इज अ लो कॉस्ट ऑल इन वन GNSS नेविगेशन एंड हेडिंग सॉल्यूशन। इट प्रोवाइड्स एक्यूरेट डुअल एंटीना GPS बेस्ड हेडिंग। तो इसने क्या है, इट प्रोवाइड्स एक्चुअल, लिख देता हूँ तो बड़ा फॉन्ट है, provides accurate dual antenna GPS based heading. इट प्रोवाइड्स एक्यूरेट डुअल एंटीना GPS बेस्ड हेडिंग, इसमें ये है इम्पोर्टेंट जो हमारे पास है, इट प्रोवाइड्स एक्यूरेट डुअल एंटीना, दो एंटीना GPS बेस्ड हेडिंग, तो ये है GNSS कंपास का मतलब। इसमें मैग्नेटिक का कोई इफेक्ट नहीं होता है, घर पे रिजल्टन GPS हेडिंग दैट इज नॉट सब्जेक्टेड टू मैग्नेटिक इंटरफेरेंस एंड कैन मेंटेन एक्यूरेसी हेडिंग ड्यूरिंग GNSS आउटरेज ऑफ 20 मिनट्स। तो नो इंटरफेरेंस विथ मैग्नेट, इट प्रोवाइड्स एक्यूरेट डुअल एंटीना GPS बेस्ड हेडिंग विथ
with no magnetic interference. And can maintain accuracy heading during GNSS outreach of up to 20 minutes. मतलब कि अगर GNSS नहीं भी रहा तो भी 20 मिनट्स के लिए ये आराम से मेंटेन कर लेगा, और कुछ नहीं है इसमें। तो ये वाला है अपना पोलार कोड का, कि पोलार कोड में जो GNSS यूज होता है अपने पास। देन नेक्स्ट वन इज पोलार कोड मेट्रोलॉजी बोची। हाँ, लॉन्ग बाई क्रोन, ये दिस इज इम्पोर्टेंट कि जैसे लॉन्ग बाई क्रोन है, मॉर्निंग साइट है, तो लॉन्ग बाई क्रोन इफ लैटेंट है कि सेम नेम तब लिया जा सकता है। एंड डेक इज लेस देन लैटिट्यूड कंडीशन फॉर द बॉडी टू क्रॉस द प्राइम वर्टिकल। तो अब कब लिया जा सकता है इंटरसेप्ट, कब क्या लिया जा सकता है, दिस इज फॉर द रेफरेंस। इंटरसेप्ट इफ द लैट एंड डेक अपोजिट नेम एंड डेक इज ग्रेटर देन लैटिट्यूड बोथ सेम नेम। अब इसको कब लिया जा सकता है, दिस इज वॉट। यहाँ पे तो एम्पलीट्यूड क्योंकि 90 डिग्री हो जाता है, तो एम्पलीट्यूड यहाँ और यहाँ पे राइजिंग एंड सेटिंग पे यहाँ पे ले लिया। अब जब भी कोई भी बॉडी, कोई भी बॉडी, इट इज स्टार, इट इज एनी बॉडी, प्लैनेट, इट इज एनी बॉडी, एनी ऑफ द बॉडी, लॉन्ग बाई क्रोन उसका उसी टाइम लिया जा सकता है जब वो प्राइम वर्टिकल से पास हो। या ये है, दिस इज प्राइम वर्टिकल, दिस इज प्राइम वर्टिकल। तो हमारे प्राइम वर्टिकल मतलब हमारा जो ईस्ट और एग्जैक्टली वेस्ट हो हमारे लैटिट्यूड का, उस टाइम पे जो हमारे लैटिट्यूड का ईस्ट और वेस्ट पर्टिकुलरली हो, या हमारे उस पर्टिकुलर लॉन्गिट्यूड का ईस्ट और वेस्ट है, जो भी बोलना है, जैसे भी बोलना है, बट जब तक वो प्राइम वर्टिकल से नहीं पास होगा उसी टाइम पे ही हम लॉन्ग बाई क्रोन ले सकते हैं। इसीलिए हम मॉर्निंग में लेते हैं क्योंकि वो स्टार्टिंग में मॉर्निंग में आता है और फटाक से हमारा क्रॉस करके प्राइम वर्टिकल और चला जाता है। तो वी हैव टू शिफ्ट सी फॉर दिस कि वो डबल थोड़ा सा होराइजन से ज़्यादा हो, उसका हाफ द डायमीटर से ज़्यादा हो, एंड ऑल दिस, इसके बारे में मैं बताऊँगा। बट फॉर दिस वन इज फॉर द टाइम बींग दिस वन कि लॉन्ग बाई क्रोन जो है वो प्राइम वर्टिकल पे, क्योंकि ये क्वेश्चन था कि एम्पलीट्यूड से रिलेटेड बताओ। तो एम्पलीट्यूड से रिलेशन में तो जो है वो टू टाइम्स, या जब भी वो हमारे प्राइम वर्टिकल से पास करेगा तब हम ले सकते हैं। दिस इज रिलेशन टू द एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड नहीं एल्टीट्यूड, सॉरी एम्पलीट्यूड तो यहाँ ले सकते हैं कि एल्टीट्यूड पे हम लोगों को कि विथ रिलेशन टू द एल्टीट्यूड बनाओ। तो ये हमारे उसमें नोट्स में भी दिए हुए हैं कि जो हमारा डायमीटर होता है उसके दैट इज़ द सेम, और उसके ऊपर ही हमें हॉराइजन के लिए लेना है, तो वो सब सेम है कि 15 मिनट्स हो या 16 मिनट्स हो 17 मिनट्स हो, मुझे भी एक्यूरेटली अभी याद नहीं है कितना था। और ये एक्स मेरिडियन यहाँ पे ले सकते हैं दिस वन, और लैट बाई मर बस एक ही ये पॉइंट है, इसी एक पॉइंट पे जब वो एग्जैक्टली हमारे लॉन्गिट्यूड पर रहेगा तब ले सकते हैं हम लैट बाई मेरिडियन। यहाँ पे फिर लॉन्ग बाई क्रोन शाम को हो गया, और यहाँ पे फिर शाम का एम्पलीट्यूड ले सकते हैं, दिस इज वॉट। और इंटरसेप्ट कहाँ ले सकते हैं, इन यहाँ पे एम्पलीट्यूड ले लिया, यहाँ पे लॉन्ग बाई क्रोन, तो इसके बीच में तुम इंटरसेप्ट लो, यहाँ ले लिया लॉन्ग बाई क्रोन, यहाँ पे एक्स मेरिडियन और लैट बाई मर आ जाता, इसके बीच में पूरा ये इंटरसेप्ट, और ये पूरा इंटरसेप्ट बीच में, ये पूरा इंटरसेप्ट बीच में, मतलब कहीं पर भी हम असल में लॉन्ग बाई क्रोन के टाइम पे भी हम इंटरसेप्ट लेते, बट लॉन्ग बाई क्रोन विल बी मोर एक्यूरेट दैन इंटरसेप्ट, दैट्स वाई वी टेक। तो इंटरसेप्ट कभी भी लिया जा सकता है, दिस इज द ओनली थिंग मेट्रोलॉजी में। यहाँ पे जस्ट टू शो सम ऑफ समटाइम्स द क्वेश्चन इज आस्क कि टेम्परेचर क्या है जिस पे सी आइस बनता है, तो दिस इज द थिंग कि दिस इज द थिंग द ग्रेटर द सैलिनिटी द लोअर इज द फ्रीजिंग टेम्परेचर। एवरेज सी वाटर इज ऑफ सलाइन 35, और उसका परसेंटेज पर डबल लिखा हुआ है, तो 35 पार्ट्स पर 1000 लिखा हुआ है असल में, एंड इट फ्रीजेज अबाउट -2 डिग्री सेल्सियस। तो सी वाटर जो है वो 35% पर पार्ट्स, 35 पार्ट्स पर 1000 हो तो वो फ्रीज हो जाता है -2 डिग्री सेल्सियस पर। तो दिस इज द टेम्परेचर एट विच सी आइस मेक।
ये था सैंपल अप। उसके बाद दीज ऑल आर, तो ये इंटरनेशनल आइस पेट्रोलिंग, ये वाले जो हैं, दिस इज़ नॉट मच। तो इसमें जो जस्ट फॉर रेफरेंस विजिबिलिटी ऑफ आइसबर्ग, ये सब कुछ नहीं। हमें यहाँ पे ये ग्लोवर बर्गीबिट्स ये पूछा गया है। ग्लोवर्स क्या होते हैं? तो 1 to 6 बर्गीबिट्स, 1 to 6, 6 to 15। स्मॉल स्मॉल तो नहीं पूछा है जनरली किसी ने, बट बर्गीबिट्स ये दो पूछे हैं कि व्हाट इज दिस। आइस ब्लिंक भी किसी किसी में था। व्हाइटिश ग्लेयर ऑन द लो क्लाउड्स नियर द होराइजन कॉजेस बाई द रिफ्लेक्शन ऑफ द लाइट फ्रॉम अ डिस्टेंस आइसबर्ग और आइस फील्ड। ये दिस स्मॉल स्मॉल डेफिनेशन। आइस केक, दिस वन आइस केक ये पूछा हुआ है। देन लैंड आइस, पैक आइस ये पूछा हुआ है। पैक आइस, पैनकेक आइस भी पूछा हुआ है। पैनकेक आइस, पैक आइस, आइस केक ये पूछे हुए हैं। दीज आर सम स्मॉल डेफिनेशंस व्हिच हैज बीन आस्क्ड, जस्ट यू कैन रीड इट अप। ये रहा आइस लिमिट, ये पूछा हुआ है दिस वन। तो ये जस्ट टू रट्टा फॉर दिस। इसमें भी जैसे ऑफ कोस्ट ऑफ न्यूफाउंडलैंड एंड द ईस्ट लिमिट ऑफ 40 डिग्री एंड साउथ साउथर्न लिमिट ऑफ 40 डिग्री, तो यहाँ 40 40 कॉमन आ गया। फिर नॉर्थ पैसिफिक लाइन ड्राइंग फ्रॉम द नॉर्थ ईस्ट टिप ऑफ द जापान पासिंग थ्रू द एचुलियन आइलैंड। तो एचुलियन आइलैंड जो है ना, वो नॉर्थ ईस्ट जो जापान का टिप है उधर है। तो वहाँ से कहाँ तक? 60 डिग्री नॉर्थ से लेके 60 डिग्री वेस्ट तक। तो ये और साउथर्न हेमिस्फेयर में रफली पैरेलल टू 50 डिग्री साउथ एक्सेप्ट इन लॉन्गिट्यूड 20 डिग्री वेस्ट वेयर इट इज़ अबाउट 40 डिग्री साउथ। केप हॉर्न, तस्मानिया एंड न्यूजीलैंड आर क्लियर ऑफ द आइस लिमिट्स। तो ये वाला थोड़ा सा बस रटना पड़ेगा यहाँ पे, बट इट इज़ ऑल्सो ईजी कि रफली पैरेलल 50 डिग्री साउथ एक्सेप्ट 20 डिग्री वेस्ट। तो मतलब कि 20 डिग्री पे 40 आ जाता है, 22 से 40, मतलब थोड़ा सा जस्ट टू मेक अ लिटिल बिट डिफरेंस, क्योंकि यहाँ पे भी 40 40 है, आसान है। यहाँ पे एचुलियन आइलैंड है और 60 डिग्री 160 डिग्री है, सो समथिंग इज कॉमन 60 160। वहाँ पे 50 डिग्री पैरेलल एटीट्यूड और 40 डिग्री साउथ में, सॉरी 20 डिग्री वेस्ट पे 40 डिग्री साउथ हो जाता है। दिस इज द थिंग, अरे थोड़ा सा नेम्स याद करने हैं। द नेक्स्ट वन वी हैव इज दिस वन। तो आइस इंटरनेशनल आइस पेट्रोलिंग में की 16 चैप्टर 5 का ये आइस पेट्रोलिंग सर्विस रेगुलेशन 6, यहाँ पे रेगुलेशन 6, नो प्रॉब्लम। ठीक है, एंड देन वी हैव रेगुलेशन 32। इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड इन डेंजर मैसेजेस, डेंजर मैसेजेस, ऑपरेशनल लिमिट्स। तो इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड, द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन इज रिक्वायर्ड, द काइंड ऑफ आइस, द पोजिशन ऑफ आइस, द टेम टाइम एंड डेट, यूनिवर्सल यूटीसी एंड ऑल दिस। और इसके साथ साथ में यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है कि हाउ टू मेक इट ऑल्सो, ट्रॉपिकल स्टॉर्म का, आइसिंग का जो भी है, तो ये इट इज गिवन ओवर हियर। तो ये भी वी कैन जस्ट
टफ हो दिस वन ऑल्सो, तो दिस इज ओके, ये वाला रटना है थोड़ा सा। फिर उसके बाद आइस पेट्रोलिंग का कंट्रीब्यूशन क्या है, सेफ्टी ऑफ लाइफ एट सी के लिए है, ये वाला थोड़ा सा रीड करना है। और यहाँ पे ये वाला कि कॉन्ट्रैक्टिंग गवर्नमेंट कब से कब करते हैं, तो 15 फेब से 1 जुलाई यहाँ पे लिखा हुआ है। देन उसमें क्या है, कौन कौन सा है कि क्या क्या यूज़ होता है, शिप एंड एयरक्राफ्ट आर यूज इन आइस पेट्रोलिंग एंड ऑल दिस। तो ये जो येलो पॉइंट है ये बोल्ड अप करके रखे हैं कि मतलब वी हैव टू रट अप फॉर एटलीस्ट दिस वन। द गवर्नमेंट ऑफ यूएसए एग्रीज टू कंटिन्यू ओवरऑल मैनेजमेंट ऑफ द आइस पेट्रोल सर्विसेज एंड स्टडी एंड ऑब्जर्वेशन ऑफ द आइस कंडीशन। फिर उसके बाद है ये वाला तो कुछ नहीं, इफ एट द टाइम द यूएसए एंड द कैनेडियन गवर्नमेंट शैल डिजायर टू डिसकंटिन्यू प्रोवाइडेड दिस टू प्रोवाइडिंग दिस सर्विसेज इट मे बी सो ऑन टू द कॉन्ट्रैक्टिंग गवर्नमेंट शैल सेटल द क्वेश्चन ऑफ द कंटिन्यूइंग दिस सर्विसेज इन अकॉर्डेंस विद द म्यूचुअल इंटरेस्ट। द यूएसए एंड द कैनेडियन गवर्नमेंट शैल प्रोवाइड 18 months रिटन नोटिस टू ऑल द कॉन्ट्रैक्टिंग गवर्नमेंट हू शिप्स आर एंटाइटल्ड टू फ्लाई इन द फ्लैग्स। तो इसमें ये वाला जो ये है ये वाला पूरा पढ़ना पड़ेगा जस्ट फॉर द रेफरेंस के लिए कि वी हैव टू एटलीस्ट डू दिस फुल वन। और इसमें नेक्स्ट पेज पे ओके नेसेसिटीज लिखे, तो इसमें कौन कौन सी, इसके अंदर जो कौन कौन से जो हैं वो कंट्रीज आती हैं, तो इसमें पोलैंड है, देन फ्रांस है, स्पेन है, ब्रिटेन है, दीज ऑल आर अंडर द कॉन्ट्रैक्टिंग गवर्नमेंट। ये कॉन्ट्रैक्टिंग गवर्नमेंट यहाँ पे द वर्ड इज रिटन, तो आई थिंक इधर पे भी कहीं लिखा होगा कि वट इज देयर, आई विल लुक इन टू इट, देखता हूँ। बट दिस कॉन्ट्रैक्टिंग गवर्नमेंट मेड ऑफ जापान भी है, कोरिया भी है, साउथ कोरिया, दैट मीन्स साउथ कोरिया, जापान, पोलैंड, ब्रिटेन, स्पेन, फ्रांस, तो सम कंट्रीज, फिर यूएसए और कनाडा तो है ही है। फिर ये कहाँ होता है, ये ग्रेट बैंक्स में है बिटवीन यूरोप और ईस्ट कोस्ट ऑफ यूएस एंड कनाडा। ये है लाकी का फुल फॉर्म है लिमिट ऑफ ऑल नोन आइसबर्ग्स। उसके बाद यहाँ पे है कि एरिया कवरेज जो है वो 5 लाख स्क्वायर नॉटिकल माइल्स, मतलब मैंने ऐसे याद किया था 5 लाख। कंट्रीब्यूशन इन द रिसेंट ईयर, हाँ ये रहे ना, दीज एज 1998 गवर्नमेंट कंट्रीब्यूटिंग टू द आइस पेट्रोलिंग। कौन कौन है, बेल्जियम, कनाडा, डेनमार्क, फिनलैंड, फ्रांस, जर्मनी, ग्रीस, इटली, जापान, नीदरलैंड्स, नॉर्वे, पनामा, पोलैंड, स्पेन, स्वीडन, यूके एंड यूएसए। 17 in all, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17। तो इसमें कोरिया नहीं है भाई, कोरिया मैंने गलती से बोला था, कोरिया आई वॉज बिकॉज ऑफ द जापान आई थॉट कि कोरिया भी होगा, मगर कोरिया नहीं है। दैट्स इट। और एनुअल बजट जो है व्हाट इज द एनुअल बजट 3.5 का, और ये प्रोडिक्शन वाला ये वाला पैराग्राफ करना है हमें, तो 12 वाली प्रोडिक्शन आइसबर्ग का क्या क्या है, फिर बुलेटिन्स हैं, आइस बुलेटिन्स हैं रेडियो स्टेशन से, तो ये वाला थोड़ा सा याद करना है। बाकी तो ये स्टोरीज हैं, वी डोंट नीड दी स्टोरीज, बस दैट्स इट।